जब हम अपना घर बनवाते हैं तो एक बहुत बड़ी गलती करते हैं और इस गलती के कारण दोनों घरों में जिंदगी भर सीलन आती है। और वो गलती होती है जब पुराने घर से लगा के न्यू दीवार बनाते हैं तो दोनों दीवारों के बीच में गैप रह जाता है। कुछ लोग इस सीलन को रोकने के लिए प्लास्टिक शीट लगा देते हैं, पर वो सही तरीका नहीं है। इस वीडियो में हमारा काम देखो। दो दीवार के बीच में प्रॉपर मसाला भरा जा रहा है। अगर आपने ऐसे गैप फिल किया तो कभी भी सीलन नहीं आएगी। एक काम और करना है आपको, अपने पड़ोसी से पूछ के। जब आपके और पड़ोसी की दीवार की पैराफिट वॉल एंड हो रही हो, जहां दोनों दीवारें मिल रही हो, उस दीवार पे आप टाइल्स या फिर एसीपी शीट लगवा दो। पानी अंदर नहीं जाएगा दोनों दीवारों के बीच में। अगर दोनों दीवारों में गैप रह गया तो जिंदगी भर दोनों घरों में सीलन आएगी ही आएगी।